Pakistan is a land of unexplored relics. Today, I'm meeting up with Professor Hamid and his students of archaeology on the trail of Nandana Fort. Nandana Fort was named after the mythological garden of the Hindu god Lord Indra. It was built in the 8th century by a Hindu dynasty. This fort also housed the observatory of Abu Rehan al-Biruni, who measured the circumference of the earth from this very location. Nandana Fort is situated at a strategic location near the village of Bangawala. It was built for the surveillance of the Nandana Pass. The Nandana Pass is the ancient road that connects India, Afghanistan, and Central Asia. Nandana Fort dates back to 326 BC, where Alexander the Great fought Rajaporus in the Battle of Haider Pass on this very route. In 1013 AD, Mahmud of Ghaznavi captured the fort and pass from the Hindu dynasty. This was when the legendary scientist al-Biruni came along. Nandana was then lost to Mongol hordes, led by Genghis Khan in the 13th century. A few centuries later, the Mughals recaptured the fort and it became a place for leisure. There are historical records of Jalaluddin Akbar and Jahangir describing Nandana as a place for relaxation and hunting in the 16th and 17th century. I'm really overwhelmed to be part of this project, a project that holds so much history and so much to learn from. Finally, we are meeting the other team at Bangawala village, which is a very beautiful small village. Let's see, I think it's very exciting. Hone wala hai. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. How are you, Professor? I'm fine, Hamza. How are you? Bilkul theek thaak. Thank you for joining us. Pleasure is all mine. Hum thoda sa late ho rahe hain, to main chahta hu ki hum raaste se guzarte hue I know. Un cheezon ke bare mein batate jayenge jahan ki local traditions bhi hoti hain. Aaiye hum chalte hain. We are standing at the foothill of Nandana Fort, Nandana Complex, Nandana Temple as well. So यहीं से कहानी स्टार्ट होती है. ये सिंगल या आइसोलेटेड मॉन्यूमेंट नहीं है, ये किसी चेन का हिस्सा है. इस ये पूरा एक आपकी ट्रेल बन जाती है, जो कि टूरिस्ट ट्रेल तो हम मॉडर्न सेंस में कहते हैं, लेकिन एंशियंट या पिलग्रिमेज रूट के ऊपर बने हुए थे. आइए अब ज़रा देखते हैं कि हम नंदना पे खड़े हैं तो इसके मुजाफात में क्या है, ये हेरिटेज ट्रेल में कहाँ फिक्स होता है. यहाँ से अगर हम मशरक़ की तरफ देखें
तो हमें सबसे पहले रोहतास फोर्ट मिलता है, विच इज़ एक्चुअली फैंसिव फोर्ट एंड इट हैज़ इट्स ओन आर्किटेक्चरल एंड डिफेंसिव सिग्निफिकेंस। उसके बाद हम आ जाएँ तो हमें द मोस्ट इम्पॉर्टेंट सेक्रेड माउंटेन ऑफ दिस एरिया वी हैव इन द फॉर्म ऑफ किला जोगियाँ, और जहाँ पर के मेरा अपना ख्याल है कि मेडिटेशन की इब्तदा ही इस जगह से हुई है। वहाँ पर हमें हिंदू, बुद्धिस्ट, जैन, सिख और इवन मुस्लिम पीरियड का दौर मिलता है। इसके बाद हम आगे हैं तो हम नंदना पे आ जाते हैं। इससे थोड़ा जब हम फिर वेस्ट की तरफ देखते हैं तो फिर हम पहुंच जाते हैं सतगढ़ा टेंपल पे, जिसको शिवा टेंपल भी कहते हैं और कटास राज टेंपल भी कहते हैं। उस जगह की भी अपनी एक रिलीजियस वैल्यू है। इसके साथ फिर हमें खेड़ा माइंस जो हैं वो भी हम उसमें ऐड कर सकते हैं, जिसकी हिस्ट्री हम ट्रेस कर सकते हैं अलेक्जेंडर के साथ। और फिर इसी के नज़दीक हमें मिलता है जिसको हम कहते हैं मलोर टेंपल्स, वो भी सेम इरा का है जिस इरा का हमारे पास नंदना टेंपल है। फ़र्क ये है कि वो कश्मीरी स्टाइल पे बना हुआ है। एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट वी हैव तख्ते बाबरी, जिसकी एक अपनी हिस्टोरिकल सिग्निफिकेंस है कि जहाँ पर बाबर ने अपनी फ़ौज से ख़ताब किया था। So this is the context in which this heritage trail was established, and that is the key point. दूसरा था अल-बेरूनी के हवाले से, तो इसीलिए इसको अल-बेरूनी रेडियस कहा जाता है। मेरे ख्याल में थोड़ा सा ये है कि उसका नाम लिमिटेड हो गया है, जब हम अल-बेरूनी रेडियस कह रहे हैं तो वो अल-बेरूनी तक महदूद हो रहा है, लेकिन इस जगह की जो तारीख है वो तो अलेक्जेंडर के दौर तक जाती है। प्रोफेसर हमीद, यहाँ पे जो डेवलपमेंट हो रही है, मतलब व्हाट इज दिस हैपनिंग, ये यहाँ पे क्यों हो रही है? यह पाथवे देख रहे हैं। हाँ जी हाँ जी, ये एक्चुअली आया है कि यहाँ तक ऑलमोस्ट आ जाए। Okay. जो गाड़ियाँ हैं, जो ट्रैवलर हैं, वो यहाँ तक आके रुके, सम काइंड ऑफ रेस्ट एरिया, ताकि आपका जो ट्रैकिंग है वो थोड़ी सी कम हो जाए। हाँ जी। तो ये मुख्तलिफ जगहों पे उन्होंने मुख्तलिफ काम करना शुरू की। अभी हम आगे जाएंगे, देखेंगे ऊपर जाके भी इंफ्रास्ट्रक्चर और डेवलप हो रहा है। ओके ओके, हाँ जी प्रोफेसर, ये पानी कहाँ से आ रहा है, मतलब और यहाँ की कोई वाइल्ड लाइफ है, यू नो लाइक लोकल एनिमल्स? हमारे आर्कियोलॉजी में ये है कि कोई भी सेटलमेंट वहीं इस्टेब्लिश होती है जहाँ पानी का सोर्स होता है। जहाँ पानी होगा वहाँ पर आपकी बायोलाइफ भी होगी, आपकी प्लांट लाइफ भी होगी और अब वाइल्ड लाइफ भी होगी। इस इलाके की अपनी वाइल्ड लाइफ भी है। पंजाब का जो अड़याल, आपका नाम सुना होगा, वो पंजाब का एक एनिमल है, और जो मारखोर है ये उसकी टाइप का है, वो यहीं इन्हीं पहाड़ों में कहीं भी कभी नज़र आता है। मुगलिया दौर में इस इलाके को शिकारगाह के तौर पर इस्तेमाल किया जाता था, और किताबों में लिखा हुआ है कि मुगलिया दौर में एक दिन में उन्होंने 100 के करीब रेड जो डियर हैं, रेड डियर उनका शिकार उन्होंने किया था। रेड और वाइट जो है वो यहाँ पर मौजूद हैं। तो ये तो शिकारगाह के तौर पर भी इस्तेमाल होता है। वाइल्ड लाइफ इसकी और भी स्नैक हैं और लेपर्ड्स, कैट वगैरह जो भी जो है, बिग कैट जो है वो भी इसमें है। तो ये एक नेचुरल हैबिटेट में आप खड़े हुए हैं। ऑफ कोर्स, बिल्कुल सही बात है। चलें आगे चलते हैं, मज़ीद चीज़ों को देखते हैं फिर। यहाँ पर एक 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 अच्छा रेस्ट पॉइंट बन सकता है, क्योंकि यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको मछलियाँ, एक ख़ास ब्रीड है जो इसमें होती है, फ्रेश पानी जो इस चश्मे का आता है, और भी हैं इसमें जो वाटर लाइफ है वो भी हमें नज़र आती है, लेकिन ये अट्रैक्शन के लिए बहुत अच्छी चीज़ के तौर पर आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इस तरह हम आगे देखते हैं कुछ और चीज़ें। ऊपर जब आप जाते हैं तो आपको जो हैबिटेशन है उसके आसार भी नज़र आते हैं। ये बिल्कुल आप सामने देख रहे हैं, ये असल में एक टेम्परेरी शेल्टर है, जो कि यहाँ के जो भैंसे चराने वाले, बकरियाँ चराने वाले या कोई ऊपर लकड़ियाँ काटने वाले
जब आते हैं ऊपर और अगर कभी सर्दी बढ़ जाती है, हवा आ जाती है या बारिश आ जाती है, तूफान आ जाता है, तो टेम्परेरी शेल्टर जो है वो वहाँ पर ले लेते हैं। तो ये वही तरीकाकार है जो कि इस इलाके में सदियों से, हज़ारों सालों से इस्तेमाल में है। क्योंकि जब यहाँ बारिश होती है तो ये पूरी एली जो है ये सैलाब आ जाता है। अच्छा। पत्थर नीचे रोड होते हैं और ख़तरनाक हो जाता है, लिहाजा लोग प्रेफर करते हैं कि यहाँ पर स्टे कर लें। तो ये इस जगह की खूबी है। अब हम आगे चलते हैं और वहाँ रुकते हैं जहाँ पर चश्मा शुरू हो रहा है, ऊपर से उसका व्यू आएगा। आइए चलते हैं। अभी हम एक कैले के स्टॉप ओवर पे खड़े हैं। ये जो फैसिलिटी डेवलप हो रही है यहाँ पर, अगर अपने राइट की तरफ देखेंगे तो आपको पंजाब की जेहलम की प्लेन वादी आपको नज़र आ जाएगी। अगर आप अपनी लेफ्ट साइड पे देखेंगे तो ये वो एक्चुअली पैसेज है, दर्रा है, जो कि एंशिएंट दौर में इस्तेमाल होता रहा है। और यहाँ पर आपको वो चश्मे का सोर्स नज़र आएगा। इसके एंड पे जाएं, अब आपको पाइप भी नज़र आ रहा है और चश्मे का सोर्स भी नज़र आ रहा है। इसके पीछे पानी कहीं मौजूद नहीं है। इसकी मज़ीद तफसील हम ऊपर जाके आपको बताते हैं उन खंडरात के साथ जो कि उस दौर की गवाही देते हैं। आइए ऊपर चलते हैं। तो फाइनली हम अपनी मंजिल के करीब पहुंचने वाले हैं। मे आई से थैंक गॉड, बिकॉज़ दिस हैज बीन वन हेक ऑफ अ ट्रैक। इतना आसान नहीं था। कूडोस टू यू, जो आप रोजाना यहां आते थे, यू वर टेलिंग अस द स्टोरी। आई थिंक इट्स क्वाइट इनक्रेडिबल, बहुत बड़ी बात। हमने यहां पर एक वक्त खास गुजारा, पंजाब आर्कियोलॉजी, पंजाब यूनिवर्सिटी आर्कियोलॉजी, एंड वी डेली यूज टू हाइक इन द मंथ ऑफ मई एंड जून। जी, ओ गॉड। और उसका नतीजा ये हुआ कि हमने यहाँ पर आसार निकाल दिए। मजे की बात यह है कि अब आप ऊपर जाएंगे, जब हम ऊपर जाके देखेंगे तो हमको बाकायदा उनके घर नजर आएंगे। wow. बाकायदा कम्प्लेक्स नजर आएगा, बाकायदा सिटी नजर आएगा। wow. कि वो यहाँ रहते थे। ये अब आप अपने थोड़ा वेस्ट पे पीछे देखेंगे तो ये और छोटी पहाड़ी आपको नजर आ रही है। हाँ जी। ये बेसिकली इसी स्ट्रक्चर का हिस्सा है, ये पूरा फोर्ट होता था। wow. वहाँ पर उनका कब्रिस्तान है। गजनवीद पीरियड की जो कब्रें हैं वो आज तक अभी तक वहाँ wow. पे मौजूद हैं। सो वी आर ऑल्सो वर्किंग टू गेट DNA एनालिसिस ऑफ द बोन्स एज वेल, एंड देन वी एक्सट्रैक्ट द DNA फ्रॉम दोज बोन्स एंड देन वी मैच विद द लोकल पॉपुलेशन। I formally welcome you all. We are at the hilltop of Nandana Fort, Nandana Complex भी हम इसे कहते हैं। जी। साल्ट रेंज में ऐसे बहुत सारे स्पॉट्स हैं जो जहाँ पर एंशेंट फोर्ट बनाए गए थे। वो हमें कश्मीर से शुरू हो के मियांवाली में मलोट और एक जगह है वहाँ पर बिलोट शरीफ, फिर आगे कोहे सुलेमान शुरू हो जाती है। कोहे सुलेमान से पीछे पीछे साल्ट रेंज की ये पूरी रेंज है जिसमें कि फोर्ट, हिंदू फोर्ट्स बनाए गए हैं। एंड दिस इज़ वन ऑफ द फोर्ट विच इज़ कॉल्ड नंदना फोर्ट। नंदना फोर्ट की सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो इसका ये सुपर स्ट्रक्चर है जो कि आपको पीछे नज़र आ रहा है। इसको नंदना टेम्पल के नाम से भी जाना जाता है। ये निशानी है कि यहाँ पर मुसलमानों के दौर से आने से पहले जो हिंदू हुक्मरान हैं वो यहाँ पर रहा करते थे, और ये उनकी मुकद्दस जगह में से एक जगह थी जहाँ पर उन्होंने फिर अपना ये इबादत गाह बनाई है। तो ये have any idea कि ये कब कोलैप्स हुआ था? कोलैप्स होने का कोई ख़ास टाइम पीरियड नहीं है। सिंस ये अबैंडन हो गया 11th सेंचुरी के बाद से, उसके बाद इसमें हैबिटेशन ख़त्म हो गई
और ड्यू टू नो मेंटेनेंस अर्थक्वेक्स, इन्वायरमेंटल कंडीशंस और किसी का यहाँ ना आना, ये सारी चीज़ें मिलके इसकी वजह से ये फिर इस तरह का है। लेकिन ये एक टेंपल आर्किटेक्चर में हमको सुपर स्ट्रक्चर की कैटेगरी में आता है। स्ट्रक्चर का क्या मतलब? बिकॉज इट इज़ द डिवेल्प फॉर्म ऑफ टेंपल आर्किटेक्चर। जो पहले स्टार्ट हुआ वो सिंगल स्टोरी थे, वो बिल्कुल ही प्लेन थे, बेसिक थे, उनको डेकोरेट नहीं किया गया था, डबल डोम नहीं था, पैसेज नहीं था, इतने ज़्यादा हाइट पे नहीं थे, वो सिंपल थे। ये हमको टेंपल कैटेगरी में थर्ड कैटेगरी मिलती है जो कि 10th और 11th century में जाके डेवलप होती है। और ये उसका एक हिस्सा है। आप थोड़ा अगर इस तरफ आएंगे तो मैं आपको मज़ीद बता सकूँगा। ये इसकी बेस है, दिस वन, आपको इसकी बेस नज़र आ रही है। और स्टोन कौन सा है? कंजूर स्टोन है, ठीक है। यहाँ से आप खड़े होकर देखेंगे, ये कंजूर है, इसमें ये पोर्स होते हैं और इसको काटना आसान होता है, ठीक है, इसको वर्कआउट करना आसान होता है, लेकिन ये उतना ही कमज़ोर भी होता है। अगर इसके ऊपर कुछ चीज़ मारेंगे तो जल्दी टूट जाएगा एज़ कम्पेयर टू द हार्ड स्टोन। अब यहाँ देखें, आपको ऑफसेट नज़र आ रहे हैं, यहाँ इसके भी 5 ऑफसेट्स हैं। अगर आप देखें तो ये मिनिएचर मॉडल है जो कि ऊपर तक जा रहा है, 1, 2, 3, 4 and 5, इसके 5 ऑफसेट हमको ऊपर से भी देखेंगे तो मिलते हैं, सामने से भी मिलते हैं। तो ये 5 ऑफसेट की जो कैटेगरी है, दैट इज़ 11th and 10th century AD। टेंपल पे कोई इंस्क्रिप्शन नहीं होती, हिंदू टेंपल पे लिखा नहीं होता कि ये कब बना है, तो उसकी स्टाइलिस्टिक स्टडी की बेस पे हम अंदाज़ा लगाते हैं कि ये कब बना है। तो ये जो 5 ऑफसेट्स हैं और जो इसका ये सुपर स्ट्रक्चर है, ये मैं बता रहा है कि ये डिवेल्प फॉर्म में था, हाईएस्ट फॉर्म ऑफ आर्किटेक्चर था, इसके बाद भी इसको डिक्लाइन आ गया। और ये हाईएस्ट फॉर्म हमें मिलती है 10th century में, ये हमें यहाँ पर भी मिलती है, काफर कोट पर भी मिलती है, साल्ट रेंज में मुख्तलिफ मुकामात से मिलती है। डू यू थिंक व्हेन मुस्लिम्स केम इन दिस रीजन, उसके बाद उन लोगों ने मतलब नहीं सोचा होगा कि वो उसको रखें या नहीं रखें, और डू यू थिंक डिस्ट्रक्शन में उनका थोड़ा सा हाथ है? उसको पूरी तरह से नहीं कहा जा सकता, होता भी रहा है, नहीं भी होता रहा। मुसलमान जब यहाँ हैं, अगर उन्होंने तबाह करना होता तो इसको मुकम्मल गिरा देते। इसके साथ उनको अगर कोई बिल्डिंग चाहिए थी तो वो आप देख रहे हैं, वो उन्होंने इस तरफ मस्जिद बना दी थी। उसके बाद जब गजनवीद आए हैं, महमूद ऑफ गजना आया है हिंदुओं की डायनेस्टी के बाद, उन्होंने इस एरिया को कैप्चर किया, तो उन्होंने फिर यहाँ सोचा कि हमारी भी रिलीजियस प्लेस होनी चाहिए। तो ये आपको पीछे मस्जिद नज़र आ रही है, ये गजनवीद पीरियड की मस्जिद है। आई थिंक वी शुड मूव नाउ टुवर्ड्स दैट मॉस्क एंड सी व्हाट इज़ देयर नाउ। अब हम बात कर रहे हैं 11th century की। 11th century इट मींस कि आज से कम अज़ कम 1000 साल पहले आप पहुंच जाएं, तो वहाँ पर जब लोग आए, मुसलमान आए, तो उन्होंने भी अपनी यहाँ पर एक एस्टेब्लिशमेंट बनाई। तो हमेशा कि मंदिर और मस्जिद के मटेरियल, उसकी जो फॉर्मेशन है, उसमें कुछ सिमिलैरिटीज हैं? ऑफ कोर्स, मटेरियल और रीजन एक है, मटेरियल हमेशा वही होगा जो कि लोकल है। जी, ये देखें, ये रेड सैंड स्टोन है, ये कंजूर स्टोन है, इसके ऊपर प्लास्टर है जो कि चूने का प्लास्टर लगा हुआ है, ये हमको तीन तरह से नज़र आ रहा है। ये मटेरियल वही है जो कि वहाँ पर इस्तेमाल हुआ है, बिकॉज ऑफ द अवेलेबिलिटी ऑफ द मटेरियल। ये जो इसके ये बने हुए हैं आर्चेज, ये ऐसे ही थे? ये ऐसे ही हैं, ये दोबारा से बनाया जाता है, लेकिन ये उसी ट्रेडिशनल पैटर्न पर बनाया जाता है जो कि उस दौर में थी। फाउंडेशन, आर्किटेक्चुरल फाउंडेशन वही है, स्टाइलिस्टिक स्टडी भी होती है और हमें जब उसको रिपेयर रेस्टोरेट किया जाता है। आप लोगों ने क्या सोचा है कब तक हो जाएगा ये? मेरा ख्याल है कि ये इसी साल में ही इसका फ्लोरिंग्स और सारा कुछ, जी, इसको यही एक तय पाया है कि इस सारे के सारे कॉम्प्लेक्स को ओरिजिनल फॉर्म में इसी साल ओपन कर भी दिया जाएगा, पूरी तरह रेस्टोर करके। ऊपर मटेरियल लेके आना भी बहुत मुश्किल काम है। दिस इज द टफेस्ट जॉब आई थिंक, दैट्स द वे यहाँ पर काम थोड़ा स्लो भी होता है, लेकिन आप देख रहे हैं कि हुकूमती सरपरस्ती में डिपार्टमेंट ऑफ आर्कियोलॉजी, जो पंजाब आर्कियोलॉजी है, हमारे लोग हैं, वो हमेशा इसके आ रहे हैं और इसको देख रहे हैं, इस काम को देख रहे हैं। सो वेरी होपफुल इन नियर फ्यूचर द होल कॉम्प्लेक्स विल बी अवेलेबल एंड ओपन टू द पब्लिक विद ऑल द फैसिलिटीज़। हाँ जी, तो ये खूबसूरती मैं फिर बता दूं कि यहाँ पर आपको मंदिर भी मिल रहा है, मस्जिद भी मिल रही है, और मेरा अपना ज़ाती ख्याल है कि आपको आगे जाके स्टूपा भी मिलेगा। तो ऐसी जगह जो कि अलेक्जेंडर के दौर से आबाद है, हाँ जी, ड्यू टू इट्स वेरी की स्ट्रेटेजिक लोकेशन। आप यहाँ खड़े होकर अगर आप अपने राइट पे देखें तो यहाँ से आपको आपका दुश्मन दूर से आता हुआ नज़र आ जाएगा।
इट्स वेरी इजी टू डिफेंड द टेरिटरी विच इज अंडर योर कंट्रोल. और दूसरी तरफ अगर आप यहाँ तक पहुँचते हैं, पीछे से आते हैं नॉर्दर्न एरिया से, तो यहाँ अगर आप पहुँच जाते हैं तो फिर आप समझ लें कि आपने पूरा पंजाब आपके उसके अंडर आ जाता है. आपको फिर पंजाब में कोई रिजिस्टेंस नज़र नहीं आएगी. सो दैट्स वाई इन ऑर्डर टू एंटर द प्लेन्स ऑफ पंजाब, दिस इज़ द फर्स्ट एंड द लास्ट आउटपोस्ट भी आप कह सकते हैं. अभी हम जो यहाँ जा रहे हैं, ये हमने लास्ट सीजन में ये सारा जो आपको नज़र आ रहा है निकला हुआ जी. ये लास्ट सीजन में हमने निकाला है. उससे पहले ये बिल्कुल एक डेब्रीज की शक्ल में था, माउंट की शक्ल में था, पहाड़ी की शक्ल में था. एंड नो वन इवन थॉट कि यहाँ पर कुछ होगा. ये आप देखें, ये आपको नज़र आ रहे हैं दीवारें, ये सारी दीवारें नज़र आ रही हैं, ये फाउंडेशन नज़र आ रही हैं. ये फर्स्ट सीज़न में अभी हमें मिला है कि वो उनके घर का स्ट्रक्चर कैसा था. ऊपर हम जाएंगे तो हमें तालाब नज़र आएगा. पानी, पहला सवाल यही होता है कि पानी कहाँ से आता होगा. सो दिस इज़ फॉर द स्टोरेज ऑफ वाटर कि वो इसको यहाँ पर भी रखते थे. सो लेट्स ग्रेजुअली मूव टूवर्ड द नेक्स्ट एंड फाइनल जो हमारा डेस्टिनेशन पे जाते हैं. फॉर मी एज ए आर्कियोलॉजिस्ट दिस इज माई ओपिनियन एंड मोस्ट ऑफ पीपल डिफर फ्रॉम दैट. आई टेक इट एज ए बेस ऑफ स्टूपा. जी जी, बेस ऑफ स्टूपा. ओरिजिनली देर वॉज अ स्टूपा बिल्ट एंड देन लेटर ऑन a temple was built over it. This is my opinion, but I'm just working on and trying to find much more evidence to prove my point that Buddhism was also popular in salt range. हमारे मुल्क का जो हेरिटेज है, जो लॉन्ग हिस्ट्री है, वो आप टेक्सला से भी देख लें, आप हड़प्पा से देख लें, आप मोहनजोदड़ो पे देख लें, और आज हम एक और जगह पे खड़े हैं जो कि नंदना है. और ये हमें बताती है कि यहाँ पर ना सिर्फ मुसलमान रहे हैं, हिंदू रहे हैं, ईसाई, बहुत सारे लोग यहाँ पर आते रहे हैं. एंड स्टिल दिस प्लेस इज़ वेलकम फॉर एवरी वन. वी आर हेयर फॉर दिस पर्पज एज वेल दिस प्लेस. थैंक यू सो मच. थैंक यू. आई थिंक इट हैज़ बिन क्वाइट एनरिचिंग एक्सपीरियंस, क्वाइट अ फ्रूटफुल एनरिचिंग एक्सपीरियंस, जो कि आपकी नॉलेज से इतना ज़्यादा हम लोगों ने सीखा. एंड आई एम श्योर पीपल आर वॉचिंग, they're also going to learn so much. But thank you so much for your time. It was incredible. Yeah, thank you, you, your team, and thank you my students as well. कि जिन्होंने इतना अच्छा काम किया. सुबह से वो आए, हमने इसको एक्सप्लोर किया. And we are giving this message to the world that come here and experience the history, the heritage, the diversity we have. So everyone is welcome to our country. Absolutely. Thank you very much. Thank you. Thank you. Whenever I step into an ancient landmark, I'm always reminded how far we have come, who we were, and who we are becoming. Looking back at our ancestors help us ground our roots and help us see into the future. Discovering Nandana Fort made me realize Pakistan has been the epitome of timeless legacy and natural beauty. Whenever you see a landmark like this, it reminds you what a culturally rich country Pakistan is. This hidden gem right in the heart of Potohar Plateau is Nandana, which people barely knew until recently. As they say, whenever there's a ruin, there's always a hope for treasure, and I'm so glad we found ours.